तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस अनबॉक्सिंग की वीडियो में। मैं करने वाला अनबॉक्सिंग एक ब्लूटूथ स्पीकर की, जो कि काफी बेहतरीन स्पीकर है। जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा सकता हूँ, ये है वो ब्लूटूथ स्पीकर जो कि आप अच्छे से देख सकते हैं। काफी कमाल का ये ब्लूटूथ स्पीकर है और काफी क्वालिटी है इसका। साउंड कैसा है सब कुछ बताऊंगा, कैसा है इसका क्वालिटी क्या है, सब कुछ इस वीडियो के अनबॉक्सिंग करके मैं दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का ये हमारा टाइकॉन का जो ब्लूटूथ स्पीकर है वो दिखता है, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये काफी बिग साइज का है। और इसकी प्राइस की मैं बात करूँ आपको, तो प्राइस मैं आपको डिटेल्स ऊपर डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और ऊपर आपको दिखाई होगा इसका प्राइस कितना है। तो मैं आपको दिखा दूं, इसका कुछ फीचर्स दिखा देता हूँ और कैसा ये क्वालिटी दिखता कैसा है, ये सब आपको मैं इस वीडियो में दिखाता हूँ। चलिए मैं फटाक से इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद से इसका जो आप देख सकते हैं जो वायर्स हैं, कुछ इस तरीके का ऑक्स केबल और डाटा केबल दिया हुआ है इसको चार्ज करने के लिए और बजाने के लिए। और ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ब्लूटूथ दिखता है, जो दोनों साइड इसका बेस दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देखें तो इसका बटन्स दिया हुआ है, मूड दिया है इसको चेंज करने के लिए। यहाँ पे ब्लूटूथ का बटन दिया है। और यहाँ पीछे में देखूं, इसको अगर निकालो बाहर तो यहाँ पे टोटल्स इसका डिटेल्स आपको मिल जाएगा, जहाँ पे आप मेमोरी लगा सकते हैं, यहाँ पे आप ऑक्स केबल लगा सकते हैं, पेन ड्राइव लगा सकते हैं, इसको चालू कर सकते हैं और यहाँ पे आप चार्ज कर सकते हैं। तो इसको यदि बटन दिया है, इसको आप यदि ऑन करते हैं तो कुछ इस तरीके का साउंड आते हुए तो इस तरीके से ये ऑन होता है और इस तरीके से आपको यहाँ पे चालू होता है। तो चलिए इसको एक बार कनेक्ट करके इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कनेक्ट करने के लिए जैसा कि हम ब्लूटूथ चालू करेंगे, ब्लूटूथ चालू करने के बाद से ये इसको हम कनेक्ट कर लेंगे। तो इसका जो कनेक्ट करने के बाद इसका जो साउंड है, यहाँ से हम इसको प्रेस करके रखने से इसका साउंड और बढ़ जाएगा। बढ़ने के बाद कुछ इस तरीके से आपको साउंड सुनाई दिया होगा, इस तरीके का साउंड आता है। तो यानी कि ये साउंड फुल हो चुका है। तो अगर इसको घटाना है साउंड को, तो यहाँ से आप घटा सकते हैं, इसको प्रेस करके रखना है, साउंड कम होते जाएगा। तो चलिए मैं एक बार इसको साउंड टेस्ट कर लेता हूँ, एक बार साउंड बजा के देख लेता हूँ किस तरीके से बजता है, क्या है इसका साउंड टेस्ट। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का इसका साउंड है। क्वालिटी कैसा लगा जरूर बताइए। बैटरी बैकअप क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है, जैसा कि मैं इसको यूज करके देख चुका हूं। तो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो फ्रेंड्स।